अस्सलाम वालेकुम जी। आज हम करने लगे हैं अनबॉक्सिंग, जो कि बिल्कुल स्पॉन्सर्ड नहीं है। ये 2 प्रोडक्ट मैंने इंस्टा के पेज ब्यूटी फैक्ट्री से ऑर्डर किए थे, जिनमें एक आ जाता है ये प्रैक्टिस बोर्ड, जो कि बिगिनर्स के लिए बेस्ट है। ये बहुत से पेजेस पे डिफरेंट प्राइजेस में अवेलेबल है, जिनकी नॉर्मल रेंज 2000 टू 2500 है। सेकंड प्रोडक्ट आई मेकअप ब्रशेस का सेट है, जिसमें आपको 12 ब्रशेस मिल जाते हैं। क्वालिटी की बात करें तो क्वालिटी काफ़ी अच्छी है, काफ़ी सॉफ्ट ब्रशेस हैं, इजीली शेड्स को ब्लेंड कर देते हैं और काफ़ी रीज़नेबल भी हैं।